हेलो दुनिया वालों, स्वागत है आपके एक और नई वीडियो में। तो ज़्यादा क्लास ब्लॉग में हम अपना बाइक ठीक करवाने आए थे। बाइक के हॉर्न ठीक करवाने आए थे। और भाई ने तो हमारे यार पूरा बाइक ही खोल दी। ये देखो कैसा लग रहा है। और जैसे जैसे करके इन्होंने वो जुगाड़ लगा के अपनी बाइक तो ठीक कर दी। और हॉर्न ठीक करने के बाद भाई ने हमारी बाइक के लिए ट्राई, और जिसमें ये पास हुआ। उसके बाद भाई हमने भाई से मिलाया हाथ, जिससे भाई बहुत खुश हुए। ये हमारे पप्पी भाई जान है, इनकी शॉप है टांडे में, आप जरूर विजिट करना, बहुत अच्छा रिपेयर करते हैं। उसके बाद हम सीधा गए अपने घर पे, लेकिन हम सीधा घर पे नहीं गए, पहले हमने थोड़े से काम किए। उसके बाद हम सीधा शॉप पे चले गए। और फिर यार शॉप पे आने के बाद मेरे फोन की तो बैटरी होगी लो, और यहाँ पे हमारी रिकॉर्डिंग होगी बंद। तो इसी के साथ हमारा ये वाला ब्लॉग भी आज खत्म होता है। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर देना भाई।